डिलक्स बाइक है और इंजन में इसका कुछ हल्का साउंड है जो कि हम उसे सही करेंगे और कहाँ का साउंड है ये चीज़ भी दिखाएंगे। तो हालांकि हमारे पास सर्विस के लिए आया था ये, तो हम इसका फ़िलहाल इंजन ऑयल जो होता है वो चीज़ हम निकाल दिए हैं और दूसरा इंजन ऑयल हम डालने वाले हैं। तो ये हमारे पास HP का इंजन ऑयल है, इसे हम डालेंगे और फिर हम दिखाते हैं इसका साउंड किस चीज़ का वो साउंड है। तो यहाँ पे हम इंजन ऑयल डाल दिए है और इंजन ऑयल डब्बी डाले तो इसका जो गेज होता है इसमें इसे चेक कर लेना चाहिए।